ऐसा एक उपचार पद्धति है जिसमें हम डाइट, एक्सरसाइज और पॉजिटिव एटीट्यूड यूज़ करके अपने घर में बैठकर बिना कोई भी मेडिसिन यूज़ किए कोई भी बीमारी को दूर भगा सकते हैं। आज हम बात करेंगे बच्चों की सर्दी, खांसी और ज़ुकाम के बारे में। मैं आपको आज एक जादुई फॉर्मूला देने जा रहा हूँ जिसका इस्तेमाल अगर आपने किया तो मेरा गारंटी है कि आपका बच्चा फिर सर्दी ज़ुकाम से बीमार नहीं होगा। ये मैंने अपने 20 साल में एज ए ट्रेनर एंड डाइटिशियन प्रैक्टिकली यूज़ करके अपने हज़ारों क्लाइंट्स को राहत पहुंचाया है। पहला, अपने बच्चों को उठते ही 1 चम्मच नींबू या लेमन जूस के साथ 1 चम्मच शहद तुरंत पिलाएं, उठने के साथ ही। सुबह ये अगर आप अपने बच्चों को पिलाएं, उनकी इम्यूनिटी 100 गुना बढ़ जाएगी। दूसरी चीज़, बच्चों को नहलाने से पहले एटलीस्ट 5 मिनट सरसों का तेल से मालिश ज़रूर करें। आप सर पे नारियल तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नाक, कान और नाभि के छिद्रों में सरसों का तेल ज़रूर डालें। इससे शरीर में जो ऊर्जा पैदा होगा वो बच्चों के शरीर को कोई भी किस्म की इन्फेक्शन से, चाहे वो बैक्टीरिया का हो या और कोई भी इन्फेक्शन हो, उससे दूर रखेगा। तीसरी चीज़, अपने बच्चों को दिन में एटलीस्ट 30 मिनट का दौड़ने भागने वाली एक्सरसाइज ज़रूर कराएं ताकि वो पसीना पसीना हो जाए। एक्सरसाइज इम्यूनिटी बढ़ाती है, उसके साथ ही आपके बच्चे के बॉडी का हर ऑर्गन सही तरीके से एक्सरसाइज करने से काम करने लगेगा। ये लाइफस्टाइल ट्रीटमेंट फॉलो करने से आपका बच्चा बीमारियों से कोसों दूर रहेगा, ये मेरी गारंटी है। फिर मिलेंगे, फिर कोई वीडियो लेकर ऐसी कोई बीमारी का लाइफस्टाइल ट्रीटमेंट लेके, ऐसे कोई बीमारी का जिसका आज भी मेडिकल साइंस के पास कोई भी परमानेंट इलाज नहीं है।